एक मिनट इधर देखो ना क्या हो रहा है। एक मिनट हाँ, ये देखो एक पैर के इधर। हाय दोस्तों, हम आ चुके हैं एक नए प्रैंक के साथ। तो आज का प्रैंक स्टार्ट करने से पहले अगर अभी इस चैनल पे नए हो तो जल्दी जाओ सब्सक्राइब करो। और आज का प्रैंक बहुत सारे सब्सक्राइबर हमको पर्सनली मैसेज किया इंस्टाग्राम पे कि भाई ये प्रैंक करो। तो हमने समझा ओल्ड इज गोल्ड है ना भाई, तो ये प्रैंक करके देखते हैं। तो जाओ जाके प्रैंक देखो। एक्सक्यूज मी, एक्चुअली इधर बैठ सकता हूँ क्या मैडम मैं? अंकल हाँ बोलो बता। सुनो ना, मैं क्या बोल रहा हूँ, भेल कैसा है? 15 का है, 20 का है। बट सच बात बताओ, एक्सक्यूज मी भाई, आपसे एक बात पूछने की थी। बोले ना भाई। इधर वॉशरूम किधर है भाई? तुम एक काम करो ना मैडम, मेरे को वॉशरूम लेके जाओ ना। इधर तो वॉशरूम ही नहीं है। नहीं वॉशरूम रहेगा ना, वॉशरूम कैसे नहीं है? विद्या वाले ने इतना ऐड करके सब बनाया है ना, बड़े बड़े वॉशरूम। उधर होगी इधर। और अक्षय कुमार ने भी टॉयलेट बना के उसका नाम बना दिया है। इधर नहीं है ना, लेकिन अरे पर हमारा नाम कब बने? तो आपको क्या है? कल आपका भेल खा के ना मेरे को गैस हो गया, पता है क्या? अरे माँ कसम भाई, बहुत गंदा भाई। ऐसा क्या डालते हो इसमें अंकल? कांदा, टमाटर। पर गैस कैसे हुआ मेरे को? गैस कैसे होगा? अबे अरे देखो गैस हो भाई यहाँ से आप यहाँ से यहाँ जाओ। ये भाई क्या कर रहे हैं यहाँ पर? हट भाई, भड़को मत भाई। अरे भाई पागल है क्या? यहाँ नहीं करने का, चल हट। भाई 2 मिनट का काम है, थोड़ा वॉशरूम आया भाई जोर से। अरे तो भाई वहाँ जाके करना, यहाँ पर वॉशरूम नहीं, वहाँ पर है। चलवा क्या? किधर? अच्छा मैं कल किधर से, मेरे को एड्रेस तो बता। यहाँ से सीधा जाओ भाई एक मिनट इधर, भाई एक मिनट इधर देखो ना क्या हो रहा है। एक मिनट हाँ, ये देखो एक पैर के इधर। ये भाई पागल है भाई क्या? जोर क्या से कर रहा है है भाई? भाई। तुमको बोला ना मैं, नहीं हंसो मत। किसी के परेशानी पे ऐसा नहीं हंसते। आप उधर जाओ ना। ना मेरे माँ बाप ने मेरे को गोली नहीं दिया, क्या कर सकता हूँ मैं? मैं आपको लेके दूं? नहीं गोली मत लेके दो, मेरे को वॉशरूम लेके जाओ ना। इधर नहीं है। तो मैं क्या करूँ? चलोगे मेरे घर? बाप रे बाप, इधर ही बैठना पड़ेगा। अरे रुको ना भाई, जोर का आ रहा है भाई। एक काम करो, संडास तो बताओ किधर है वॉशरूम? बाजू में। ये अच्छा तीखा मत बनाओ फिर, अगर बनाओगे तो। हाँ। गैस हो रहा है यार जोर से। इधर रुको, एक मिनट इधर बैठता हूँ, एक मिनट। अरे बैठने दो ना भाई, मजा आ रहा है भाई। इधर बैठूंगा, उधर गार्डन में बैठो। इधर बैठो ना, खुले में सोच मजा आएगा। खुले में नहीं, खुला। रुको 2 मिनट दो भाई, 2 मिनट के लिए हो जाएगा मेरा। भाई यहाँ से सीधा जाओ। अरे वहाँ पर जोर से washroom आ रहा है भाई, यहाँ पर मत करो भाई। ओ भाई भाई जोर से आ रहा है भाई। यहाँ नहीं, वहाँ जाओ। अच्छा ठीक है, एक मिनट इधर करता हूँ, साइड में करता हूँ। अरे भाई ओ भाई गार्डन है भाई, पागल। अरे गार्डन है तो यार कुत्ते लोग भी करते हैं ना यार। नहीं वहाँ जाओ। अच्छा मैं क्या बोल रहा हूँ, एक मिनट बात तो लो मेरा, बात तो लो मेरा भाई वहाँ पर जाओ भाई, बात तो लो एक मिनट, मजा आएगा। अच्छे सुगंध है भाई, निरमा की नमक भाई, की वहाँ सुगंध। जाओ भाई, समझो भाई। तुम मेरे साथ चलो, उधर अपन जाएंगे डॉक्टर के पास। डॉक्टर प्रॉब्लम हो रही है। फट जाएगी पैंट। हंसो मत मैडम, तुम कुछ कर सकते हो क्या मेरे लिए? अच्छा ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, इधर से कितना दूरी पर है? यहाँ से सीधा जाओ, आगे से राइट मारो। दूरियां। क्या कर रहे हैं भाई? भाई जोर से आ रहा है भाई, पादने को। पागल है क्या तू? जोर से भाई पागल है क्या? भाई रुक एक मिनट। अभी आप मेरे को हॉस्पिटल का रास्ता दिखाओ, अब तो इधर ही तो है। मैं तो संडास का रास्ता दिखाओ। इधर तो नहीं है कहीं आसपास। तो आपकी बैग दिखाओ। तो आपकी बैग ले सकता हूँ मैडम मैं? देखो वॉशरूम भी नहीं है ना, डॉक्टर बैग के। में क्या करोगे? अरे आ रहा है यार, आप समझो ना यार। आपकी भी तो बैग है ना। तो मेरे बैग में नहीं कर सकता हूँ तो मैं, मेरे बैग में क्यों करोगे? क्योंकि बहुत जोर का आ रहे। अच्छा मैं क्या बोल रहा हूँ, आपके पास दवाई तो रहेगी ना, मतलब इलाज की, मतलब आप है वैसे तो। दो ना, मतलब प्लीज क्या जाएगा करोगे? खाने का मैडम, बहुत ये हो रहा है मेरे को। बट वो उसकी थोड़ी जो आपको प्रॉब्लम है। तो किसकी है? हेड पेन की है। अच्छा हेड पेन तो मेरा नहीं हो रहा है, मेरा स्टमक पेन हो रहा है। चलो जाओ ना। अच्छा एक काम करूँ क्या, एक छोटी सी दरख्वास्त करता हूँ, मैं इधर बैठ जाता हूँ, ठीक है? आप अपने आंखें बंद कर लो। पैंट निकलता हूँ। जोर की आई थी ना, कुछ कर भी नहीं सकता। जाओ ना। अच्छा काम करता हूँ, जीन्स नहीं निकालूंगा, पीछे से होल कर दूंगा। अच्छा सुनो मैडम, सामने कैमरा है, लोग शूट फनी वीडियो बना रहे थे भाई, और इसमें देख, इसमें स्पीकर है, ठीक है?
भाई तू भड़क गया इतना यार। ठीक है, एक बार हाथ दिखा तो भाई हमारे सब्सक्राइब। ओके थैंक यू। और देखो सामने कैमरा है, हम लोग प्रैंक कर रहे थे। ओके सॉरी मैं मजाक पानी वीडियो। ठीक है चलो ओके ओके टेंशन मत लो। और देखो सामने कैमरा है। ओके हम लोग प्रैंक कर रहे हैं, फनी वीडियो बना रहे थे हम लोग। ऐसा कुछ नहीं है और एक्चुअली इसके अंदर स्पीकर है और ये देखो यार मेरा हाथ में डिवाइस है, ये देखो इससे आवाज़ निकलती है। सॉरी मैडम प्लीज़ और एक बार हमारे सब्सक्राइब को हाथ दिखा दो प्लीज़। ओके थैंक यू। दोस्तों आपका मज़ा तो बहुत आया होगा, तो इसी माध्यम से हम आपको दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा guys, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करो, क्योंकि ये नया चैनल है, हमको बहुत मेहनत लगी थी, बहुत मेहनत लगने वाले इसको ग्रो करने के लिए। क्योंकि सपोर्ट करो, शेयर करो, ज़्यादा शेयर करो। हाँ और लाइक और कमेंट करो अगर आपको इसका सेकंड पार्ट चाहिए तो। और नए नए प्रैंक्स ऐसे ही लाते रहेंगे, रुकेंगे नहीं कभी और आपको हंसाते रहेंगे। लव यू गाइस।